और मैं बिना किसी भूमिका के, क्योंकि समय अधिक हो गया है, मैं देश के उस बड़े मूर्धन ने कभी को बुलाना चाहता हूँ, एक बार जोरदार तालियां बजाईए आप उनके सम्मान में आप सबको प्रणाम करता हूँ, जो लोग जा रहे हैं, इनको मैं रोक भी नहीं रहा हूँ, अबो मैं ही बचा हूँ, साड़े पांच बज़े यहां आ गया था, साड़े ग्यारा बज़ रहा है, छे गंटे की मेरी तफश्या है, कितनी देर पढ़ू, यह आप तैं करेंगे, दो गीत पढ़ने के मन है, बाकी मैं कुछ उटकले उटकले सुनाता नहीं, आपको बिल्कुल नहीं हसाऊँगा, हाँ इतना वादा करता हूँ, कि हाथ में अगर जेब में रुमाल होतों निकाल लेना, रोने के काम आएगा, आसु कोचने के, आईए एक गीत पढ़ता कि मैं भी पत्नी भक्त हूँ, एक गीत लिखा, हसना नहीं आप, रोईए, और वो गीत जो मैंने लिखा हूँ, आपको सुना रहा हूँ, इसके बार एक गीत और पढ़ूँगा, क्योंकि बड़ी देर मैंने तपश्या किया, सुनिये, आए मेरे प्राणों से प्यारी, ए मेरे प्राणों से प्यारी, मेरी राधा जनक दुलारी, तेरे स्रम से चहक रही है, मेरे आगन की फुलवारी, ए मेरे प्राणों से प्यारी, मेरी राधा जनक दुलारी, तेरे स्रम से चहक रही है मेरे आगन की फुलवारी सुने उसकी कि स्थिती को पत्नी की तूने बचपन के रिस्ते तज नव जीवन की की तैयारी जिन से पूर्व नहीं था परिचे उन सब की आरती उतारी मा तु पिता भाई भगिनी तज हम सपर अपना पनवारी छोड़ पुरानी सखी सहेली तु हम जैसों को सुईकारी ए मेरे प्राणों से प्यारी मेरी राधा जनक दुलारी तूने चंदन बनमह काया सारे घर का कोना कोना नहीं तुम्हारे डर से लगता इन बच्चों को टुट काटो ना सदा चिपा कर तुमने निगला बासी रोटी चना चबेना कहा तुम्हारा खुल कर हसना कहा फफ़क कर रोना दोना निजपलू में खुद को ढख कर तुमने घर की दसा समारी ए मेरे प्राणों से प्यारी मेरी राधा जनक दुलारी तुने मेरे दिवस सभाले तुने मेरी रात समारी तुने मेरे दिवस सभाले तुने मेरी रात समारी तू ही तन को तब तब ढखती तू ही तन को तब तब ढखती करवट ने जब उसे उघारी तू ही तन को तब तब ढखती करवट ने जब उसे उघारी इतना कम क्यों मैंने खाया यह तेरी चिंतालाचारी चेहरे को लख तू पढ़ लेती मेरे दुख मेरी बीमारी जब से तू आई जीवन में तेरा में हो गया पुजारी है मेरे प्यारों से प्यारी मेरी राधा जनक दुलारी तू ही हमें टोकती निश दिन उठो नहाओ खाओ जी तू ही तो मुझ से कहती है पूजा भी कर आओ जी अगर भूल जाओं प्रभु बंदन तू का तीमत खाओ जी खाने से पहले लड्डू के प्रभु को भोग लगाओ जी तूने अपने सिर पर ओढ़ी जाने कितनी जिम्मेदारी मेरे प्राणों से प्यारी मेरी राणा जनक दुला पती पतनी साथ साथ रहते हैं बच्चे बड़े हो जाते हैं एक बात पती कभी नहीं सोचता पतनी हमेशा याद कराती है आप तक बात पहुंचे तो आपका अशने चाहता हूं सुनेगा कि बिटिया बड़ी हो रही यह भी मुझको याद कराती है तू बेटे की है शादी करना बतलाती समझाती है तू कुछ दिन के ही बाद ननद को अपने घर बुलवाती है तू जीवन के हर कठिन वक्त में आभूशन दिखलाती है तू इसलिए मेरे इस दिल ने तेरी नित आरती उतारी ऐ मेरे प्राणों से प्यारी मेरी राधा जनक दुलारी एक चित्र देखें किसे जगाना किसे सुलाना किसके हित क्या भोग बनाना तुमको मालुम वे तकनीके कैसे घर का खर्च चलाना कब सोती हो कब जगती हो इसका पतान ठोर ठिकाना रात रात पत्थर पिघला कर भूखे बच्चे सहज सुलाना मुझसे जादा तू चिंतित है पर तुझ में दीखे दिल दारी ऐ मेरे प्राणों से प्यारी मेरी राधा जनक दुलारी साप पत्नी जब चली जाती है ना तो जितना तेल मसाला होता है दस दिन में खतम हो जाता है जिसको वो पूरे महीने चलाने वाली थी तब लिखता हूं कि कितना तेल मसाला लगना लगनी कितनी आटा दाल सब के सुख दुख ध्यान रखे तू गलती पर दे परदा डाल जिसको जो पसंद वह दे कर कभी न करती खड़े सवाल घर की सब चीजों की तू ही करती रखती नित्य सभाल स्वर्ग बनी तेरे चिंतन से इस गुलसन की क्यारी क्यारी ऐ मेरे प्राणों से प्यारी मेरी राधा जलक दुलारी तेरे स्रम से चहक रही है मेरे आगन की फुलवादी ृआ ॐ यह गीत मैंने पत्नी के लिए पढ़ एक गीत मैं आपको और शुनादेता हूं गीत इस तरह से हैं कि मैं पिता हूं पती तो हूं पिता भी हूं और एक बेटे से जो उम्मीदें होती हैं जब वो पूरी नहीं होती तो पिता की क्या बेदना है उगीत आपके सम्मुक पढ़ता है स्वागत है मेरे बेटे तुम्हें पता क्या मेरे बेटे तुम्हें पता क्या कैसे कैसे तुम्हें पढ़ाया मेरे बेटे तुम्हें पता क्या कैसे कैसे तुम्हें पढ़ाया कहा नहीं मैं मन्नत मागा किसे नहीं मैं सीस चड़ाया कहा नहीं मैं मन्नत मागा किसे नहीं मैं सीस चड़ाया मेरे बेटे तुम्हें पता क्या कैसे कैसे तुम्हें पढ़ाया कहा नहीं मैं मन्नत मागा किसे नहीं मैं सीस जुकाया निश्दिन भोजन की थाली में रूखी सूखी रोटी लेकर पानी के संग निगल रहा हूं अपने मन को धोखा देकर किस किसे मैं करज लिया हूं किस किसे मैं करज लिया हूं किस किस को हूं बाब बनाया मेरे बेटे तुम्हें पता क्या कैसे कैसे तुम्हें पता जिनके कभी न मुह देखा था इंतजार में उनके उंगा जिनके कभी न मुह देखा था इंतजार में उनके उंगा मुझे देख कर उनको लगता जैसे उन्हें सापने सुगा वे भी आज नहीं पहचाने जिनको मैंने पत बत लाया मेरे बेटे तुम्हें पता क्या कैसे कैसे तुम्हें पढ़ा जिन रिस्तेदारों से मागे तेरे एडमीशन में पैसे मुझे याद है वही बनाए अपने मुह को कैसे कैसे जिन से हमको आशाए थी उन लोगों ने बहुत छकाया मेरे बेटे तुम्हें पता क्या कैसे कैसे तुम्हें पढ़ाया मेरी ठाली में जब बबुआ कभी तुम्हारा पैर पड़ गया तेरी माने कितना रोंका मैं खाने को उसे अड़ गया बालक में भगवान रहे है ये ककर उसको समझाया मेरे बेटे तुम्हें पता क्या कैसे कैसे तुम्हें पढ़ाया मंगल सूत्र तुम्हारी मा का गिर्वी रख में छुडान पाया ब्याज मूल हो गए बराबर नगर सेट ने उसे उड़ाया न्याय तुला हाथों में लेकर उसने कितना हमें रुलाया मेरे बेटे तुम्हें पता क्या कैसे कैसे तुम्हें पढ़ाया आखिर जब मैंने बेचा था वही खेत पिछवारे वाला कितना रोया भरी धूप में अपने घर में दे कर ताला नहीं किसी ने आसू पोँचा नहीं किसी ने धैर्य बढ़ाया मेरे बेटे तुम्हें पता क्या कैसे कैसे तुम्हें पढ़ाया जब था तुमने हमसे मागा पापा लादो चंद्र किलोना व्यतित्र दै मैं कितना ढूडा नगरगली का कोना कोना फिर मैंने ठाली में जल भर पिर मैंने ठाली में जल भर चंदा मामा निकट भुलाया मेरे बेटे तुम्हें पता क्या बहुत सुंदर बहुत सुंदर शांदार गी प्यागी बहुत सुंदर बच्पन में जब तुमने पूंचा ये क्या ये क्या ये क्या पापा सदा प्रेम से मैं बत लाया चाहे गली मुहल ले ना पा तेरी मांगे पूरी करने में मैं कितने कस्ट उठाया मेरे बेटे तुम्हें पता क्या कैसे कैसे तुम्हें पढ़ाया आज अगर मैं तुमसे पूँछूं कितने गए कौन है आए तुम कहते हो चुप ही बैठो तुम कहते हो चुप ही बैठो कान हमारे क्यों हो खाए तब मैं अपने आशू पी कर अपना भोला मन समझाया मेरे बेटे तुम्हें पता क्या कैसे कैसे तुम्हें पढ़ाया और अम तिम बात कहता हूं आज हो गए जब तुम काबिल आज हो गए जब तुम काबिल हमें नहीं पहचान रहे हो जब कि हमारी दुखद जिंदगी में तुम मेरी शान रहे हो इन कंधों ने सदा तुम्हें ही इन कंधोंने सदा तुम्हें ही हाट यूर मेले दिखलाया मेरे बेटे तुम्हें पता क्या, कैसे कैसे तुम्हें पढ़ाया, कहा नहीं मैं मन्नत मांगा, किसे नहीं मैं सीज़ चुपा, ười कैसे मैं पता को जुम्हें है like क्यां पता क्या, करें तुम्हें, युम्हें है पता क्या है, किसे तुम्हें भब साथ प्रीज़ चाहिए है झालला प्यांयो्स